Friends, welcome back. So this is part 4 of your chapter 4, that is metals and non-metals. In this we are going to cover your short question and answers and your multiple type questions, pick odd one out, and various definitions that come in your paper. Also we will discuss the maths of the following, jitna bhi important hai wo hum karenge, true false etc. So let's get started. So first of all we'll start with question and answer. पहला है आपका, which element are neither malleable nor ductile. ना ही वो malleable है और ना ही ductile. Ductile क्या होता है आपका, wire में convert करना. Malleable होता है thin sheets में convert करना. So कौन से elements हैं जो malleable भी नहीं है और ductile भी नहीं है, तो ये हैं होते हैं आपके non metals. Then the second question is, name the property which is common to the metals occurring near bottom of the reactivity series. ये कौन सी property है which is common to the metals occurring near the bottom of reactivity series, तो ये होती है आपकी least reactivity. Least reactivity. Okay. So name the metals that is kept under kerosene. कौन सा metal है जो kerosene के under kept होता है, तो it is your sodium. The fourth question is, what type of reaction is the reaction between copper sulfate solution and zinc plate. तो copper sulfate solution is CuSO4 plus Zn. It gives ZnSO4 plus में Cu. So this is a metal displacement reaction. So fifth question is, an oxide of sulfur that turns blue litmus red. जो blue litmus को red में turn कर दे, तो वो oxide of sulfur कैसा हुआ, तो that is your basic, I'm sorry, it is acidic oxides. क्योंकि हमने पढ़ा था जो हमारे non metals हैं उनके जो oxides होते हैं वो कैसे होते हैं, आपके acidic होते हैं. ठीक है, so I hope it is clear. अब चलते हैं next उस पर. So the next is your short question and answer. Let's do this. Classify the following into metals and non-metals. इसमें आपको metals और non-metals के बीच में classify करना है. पहला है lead, तो lead है आपका non-metal. Then we have iodine. It is also a lead. Okay, lead is a metal. Iodine, it's a non-metal. Then we have carbon, non-metal. Sulfur, non-metal. Aluminium is metal. Then we have silicon. It is metal. ठीक है. What is meant by reactivity series of metals? Reactivity series of metal का मतलब क्या होता है? ये होता है जब आपके most जो reactive element हैं और less reactive elements को displace करते हैं कि और arrange जो होते हैं वो इस तरीके से होते हैं. सबसे ऊपर most reactive, फिर नीचे नीचे आके decreasing order of the reactivity में वो arrange होते हैं. Now the third is, which of the following are acidic or basic oxide? इसमें से कौन से acidic हैं और कौन से basic oxide हैं? तो पहला है आपका phosphorus pentoxide, तो it is acidic. Then next one is sulfur trioxide, it is acidic. Then we have sodium oxide. Sodium oxide होता है आपका basic. Magnesium, magnesium oxide है आपका basic. ठीक है. Fourth question is, mention one main use of each of the following. तो ये तो आप कर ही लेंगे. कॉपर से क्या आपकी वायर्स वगैरह बनती है, एल्यूमिनियम जो आपकी फॉइल यूज होती है घर में रैपिंग के लिए, उसमें एल्यूमिनियम यूज होता है. देन वी हैव फॉस्फोरस, फॉस्फोरस भी आपको पता है कहाँ यूज होता है. देन हाइड्रोजन, इसके यूजेस भी आप कर लेंगे. अब आपको एक रिएक्शन लिखनी है, रिएक्शन ऑफ मैग्नीशियम विद बॉइलिंग वाटर. तो ये मैंने आपको पिछली स्लाइड्स में करा रखा है, चेक कर लेना. चलिए आगे चलते हैं. टिक दी ऑड वन आउट. ऑड वन आउट इसमें आपको टिक करना है, तो आप मुझे बताएं, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर, आर्सेनिक एंड क्लोरीन, इसमें से कौन सा जो है आपका ऑड वन आउट है. तो आर्सेनिक जो है आपका, इट इज ऑड वन आउट. बाय बिकॉज रेस्ट आर नॉन मेटल्स एंड दिस इज अ मेटल. डल, नॉन कंडक्टर, ब्रिटल मेटल या फिर नॉन मेटल, बताओ. डल, नॉन कंडक्टर, ब्रिटल, तो द ऑड वन आउट इज मेटल. आयरन, जिंक, मैग्नीशियम, कॉपर एंड सोडियम, बताएं. सो द करेक्ट
ऑड वन आउट इज कॉपर, सल्फर, फॉस्फोरस, ग्रेफाइट एंड कार्बन. तो ग्रेफाइट इज ऑड वन आउट, जिंक ऑक्साइड, सोडियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड एंड कैल्शियम ऑक्साइड. तो इसमें है आपका ऑड वन आउट इज जिंक ऑक्साइड. ठीक है, आगे चलते हैं. तो यहाँ पर हमें कुछ टर्म्स डिफाइन करनी है. पहला मेलिएबिलिटी एंड दूसरा डक्टिलिटी. मेलिएबिलिटी हमने डिस्कस किया था, व्हेन वी कन्वर्ट आर मेटल इनटू थिन शीट्स, दैट प्रॉपर्टी ऑफ कन्वर्टिंग इनटू थिन शीट्स इज नोन एज मेलिएबिलिटी, एंड व्हेन वी कन्वर्ट इट इनटू थिन वायर्स वी कॉल इट डक्टिलिटी. देन कम टू ऑक्साइड्स ऑफ नॉन मेटल. जो ऑक्साइड्स ऑफ नॉन मेटल हैं किस तरीके के होते हैं, ये होते हैं आपके एसिडिक ऑक्साइड्स. रिएक्टिविटी सीरीज क्या होती है आपकी, जब आपका मोस्ट जो रिएक्टिव एलिमेंट है पहले वो आता है, फिर उससे कम रिएक्टिव, उससे कम, देन लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट. इन इन ऑर्डर ऑफ द डिक्रीजिंग रिएक्टिविटी हम उसको अरेंज करते हैं. तो दिस इज नोन एज एक्टिविटी सीरीज. मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. मेटल डिस्प्लेसमेंट की वो मेटल को डिस्प्लेस कर देता है उसके सॉल्ट वाले सॉल्यूशन में से, दैट इज नोन एज मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. एल्यूमिनियम के यूजेस ये सबको पता है, आपका एरोप्लेन में यूज होता है ये. देन आपका कहाँ यूज होता है एल्यूमिनियम, ये आपका फॉइल पेपर वगैरह आप करने में यूज होता है. ठीक है, बाय आर मेटल्स या अलॉयज यूज फॉर मेकिंग बेल्स. तो मेटल्स या अलॉयज आपके बेल बनाने में क्यों काम आते हैं, बिकॉज कौन सी प्रॉपर्टी के कारण, ये होते हैं आपके सोनोरस. सोनोरस मतलब बजते हैं. तो दिस इज दिस प्रॉपर्टी, बिकॉज ऑफ दिस प्रॉपर्टी दे आर यूज फॉर मेकिंग बेल्स. आर बॉडी नीड्स आयरन. सर्टेन फूड्स आर रिच इन आयरन एंड आयरन टैबलेट्स आर यूजुअली रिकमेंडेड बाय डॉक्टर्स, बट नीदर द फूड नॉर द टैबलेट्स आर हार्ड लाइक आयरन. एक्सप्लेन व्हाई. तो यह बता सकते हैं कि हमारी बॉडी को आयरन की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन जो कुछ फूड्स होते हैं उसमें आयरन होता है, आयरन कंटेंट होता है, और यूजुअली जो डॉक्टर आपको टैबलेट्स रिकमेंड करते हैं उसमें ना तो जो है टैबलेट्स हार्ड होती हैं आयरन की तरह, और ना ही जो हम फूड में जो आयरन लेते हैं वो हार्ड होता है. वो किस लिए बताएं, तो एक प्रॉपर्टी थी हमारी ब्रिटल करके, तो अगर आपको याद हो तो ये इस प्रॉपर्टी की वजह से जो हमारा आयरन है वो किस फॉर्म में नहीं होता, हार्ड नहीं होता. फिफ्थ वन इज सिल्वर इज बेस्ट इलेक्ट्रिसिटी कंडक्टर. व्हाई इट इज नॉट यूज्ड फॉर मेकिंग केबल्स, किस किस वजह से, बिकॉज हमारे मेटल्स जो होते हैं अब कैसे होते, कॉस्टली, बिकॉज ऑफ द कॉस्ट फैक्टर. दिस इज नो द वी डोंट यूज सिल्वर एज अ इलेक्ट्रिसिटी कंडक्टर या फिर फॉर मेकिंग केबल्स. पिक ऑड वन आउट, यहाँ पर आपको ऑड वन आउट पिक करना है. तो बेस्ट इलेक्ट्रिकल कंडक्टर इसमें आपको ही चूज करना है. ऑप्शन है आपके गोल्ड, कॉपर, सिल्वर, एल्यूमिनियम. सिल्वर इज योर करेक्ट ऑप्शन, अभी हमने डिस्कस किया था. विच इज मेलिएबल एंड डक्टाइल. मेलिएबल और डक्टाइल कौन सा है, तो आपका जो मेटल्स हैं ये होते हैं आपके मेलिएबल एंड डक्टाइल. मोस्ट रिएक्टिव मेटल अमंग द फॉलोइंग इज, सबसे ज्यादा रिएक्टिव मेटल इनमें से कौन सा है, तो ये बताएं आप. ऑप्शन इज कॉपर. ओके चलिए चलते हैं. आई एम सॉरी, द ऑप्शन इज सोडियम. शाइनिंग मेटल दैट कैन बी बीटन इन टू थिन लीव्स, इस प्रॉपर्टी को आप क्या बोलते हो, और कौन सा होता है शाइनी मेटल जिसको हम प्रॉपर जिसको हम बीट कर सकते हैं थिन लीव्स में. तो दिस शाइनी मेटल इज योर एल्यूमिनियम. देन मेटल कैन बी कट विद अ नाइफ, जो नाइफ से कट कर सकते हैं कौन सा मेटल है, इट इज सोडियम. रिएक्शन इन विच मोर रिएक्टिव मेटल डिस्प्लेसिस लेस रिएक्टिव मेटल फ्रॉम इट्स ऑल सोल्यूशन, तो ये कौन सा रिएक्शन होता है आपका, ये होता है आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. नीचे चलते हैं. द ऑक्साइड ऑफ सर्टेन मेटल्स विच कैन रिएक्ट विद एसिड एज वेल एज बेस, तो कौन से होते हैं, ये होते हैं आपके एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स. मेटल्स जैसे कि आपके सिल्वर है, गोल्ड है, ये कॉपर है, इसको आप और क्या बोलते हो, हम इनको और बोल सकते हैं आपके कॉइनेज मेटल. क्योंकि कॉइनेज मेटल क्यों बोलते हैं हम इनको, बिकॉज जब आपके कॉइन्स बनते थे सिक्के बेसिकली, तो कॉपर, सिल्वर और गोल्ड उसमें यूज होते थे. ठीक है, दैट इज व्हाई दे आर नोन एज कॉइनेज मेटल्स. मूविंग फर्दर, यहाँ पर आपको मैच करना है, तो मैंने आपका सीधा सीधा मैच करके ही कर रखा है. तो मेटलॉइड है जैसे, वो है आपका बोरॉन.
सोनोरस, तो ये मेटल्स होते हैं। एसिडिक ऑक्साइड्स, ये क्या करते हैं, ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देते हैं। एल्यूमिनियम आपका इलेक्ट्रिक वायर बनाने में काम आता है। आयोडीन, टेबल सॉल्ट, ठीक है। सो दिस इज ऑल फॉर टुडे, आई होप इट इज क्लियर। तो अब थोड़ा सा और मैं आपको एक्स्ट्रा जानकारी दे देती हूँ उसमें, जैसे कि विच ऑफ द फॉलोइंग कैन डिस्प्लेस ऑल द थ्री मेटल्स फ्रॉम देयर सॉल्ट सॉल्यूशन। तो मैं यहाँ पर मेटल्स लिख देती हूँ, तो इसमें से मुझे बताना है इनमें से कौन सा जो है ये डिस्प्लेस कर देता है। आयरन, सिल्वर, कॉपर एंड जिंक, तो बताना है इसमें विच ऑफ द फॉलोइंग मेटल कैन डिस्प्लेस ऑल द थ्री मेटल्स फ्रॉम इट्स सोल्ट सॉल्यूशन। तो जिंक है आपका, ये बाकी तीन एलिमेंट्स को डिस्प्लेस कर देगा उसके सोल्ट सॉल्यूशन में से। दूसरा है आपका, विच ऑफ द फॉलोइंग इज यूज फॉर मेकिंग इलेक्ट्रिक वायर एंड केबल। स्टेनलेस स्टील है आपका पहला ऑप्शन, दूसरा है आयरन, थर्ड वन इज कॉपर एंड द फोर्थ वन इज सिल्वर। तो ये जो आपका कॉपर है, इट इज यूज फॉर मेकिंग इलेक्ट्रिक वायर्स एंड केबल्स। नाउ कुछ और क्वेश्चंस करते हैं। ऑल द मेटल्स एक्सेप्ट कौन सा जो कि सॉलिड में एग्जिस्ट करते हैं अंडर नॉर्मल टेम्परेचर। सारे मेटल जो है हमें पता है दे एग्जिस्ट एज सॉलिड अंडर नॉर्मल टेम्परेचर, बट एक ऐसा मेटल है जो नहीं करता, एज अ लिक्विड एग्जिस्ट करता है, तो इट इज मर्क्यूरी। सेकेंड वन इज, इफ अ मेटल कैन बी ड्रॉन इन टू थिन वायर्स, अगर वो थिन वायर्स में मेटल को कन्वर्ट करते हैं, तो इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हो आप, इस प्रॉपर्टी को बोलते हो डक्टिलिटी। थर्ड वन इज, मेटल जो है आपके किस तरीके के ऑक्साइड बनाते हैं। मेटल आपके बेसिक ऑक्साइड बनाते हैं, और नॉन मेटल जो है आपके ये बनाते हैं एसिडिक ऑक्साइड। डैश इज एन एसिडिक ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन, इसमें से एसिडिक ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन कौन सा है, तो आपका नाइट्रोजन पेंटा ऑक्साइड। नाइट्रोजन पेंटा ऑक्साइड इज एन एसिडिक ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन। मैग्नीशियम प्लस डैश इज मैग्नीशियम क्लोराइड प्लस, बताइए मैग्नीशियम Mg प्लस डैश गिव्स MgCl2 प्लस में डैश। तो मैग्नीशियम प्लस में अगर हम हाइड्रोक्लोराइड मिला दें इसमें, वी गेट MgCl2 प्लस में H2। क्लियर। अब कुछ आपको इसमें से मेरे को ट्रू और फॉल्स बताने हैं, जैसे कि नॉन मेटल्स आर गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, क्या ये नॉन मेटल्स गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, तो इट इज फॉल्स। मेटल्स रिएक्ट विद ऑक्सीजन टू फॉर्म एसिडिक ऑक्साइड, तो इट इज ऑल्सो फॉल्स, क्योंकि मेटल्स जब भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं दे फॉर्म बेसिक ऑक्साइड। सोडियम इज लेस रिएक्टिव देन आयरन, क्या सोडियम लेस रिएक्टिव है आयरन से, बिल्कुल सही है। जिंक डिस्प्लेसेस कॉपर फ्रॉम कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, मतलब Zn प्लस CuSO4, तो क्या जिंक कॉपर सल्फेट में से उसको निकाल सकता है, कॉपर को डिस्प्लेस कर सकता है, तो इट इज फॉल्स। बर्निंग पीस ऑफ कोल वॉज प्लेस्ड इन अ चाइना डिश एंड गैस इज कलेक्टेड इन अ टेस्ट ट्यूब। दिस गैस इज कलेक्टेड इज ऑक्सीजन, जो आपका बर्निंग अगर कोई कोल है वो हम चाइना डिश में बर्न करते हैं, तो एक ग्लास को अगर हम टेस्ट ट्यूब में कलेक्ट कर दें, तो क्या वो गैस जो है वो ऑक्सीजन होती है, तो नहीं, इट इज नॉट ऑक्सीजन, तो द स्टेटमेंट इज फॉल्स। सो विद दिस वी हैव कवर्ड दिस चैप्टर and we have done almost each and every question that was given in your NCERT book. From tomorrow I'm going to start new chapter. Till then, if you have any query, you can mail us at the ID that we have given to you, or you can SMS us, or you can WhatsApp us on the number that we have provided to you. You can find the number in the description link in the Rachit sir video. So till then, take care, good luck and keep studying.